For any doubts, tell me. All set. So, see, let's revise a few points yesterday what we discussed. Then brush it up. We started with basics. What was bookkeeping and what was accounting? Remember? So, before we did some analysis of how to find out ki kiska records maintain karna hai. Bookkeeping in simple terms is what? Maintenance of records. Okay, kiska records? Business. Then we have seen what was the business. Yaad hai? 3 points I have given you. Okay, how do you make a living either via working somewhere, via job or via profession or food or business? Again, business is subdivided into either your manufacturing or trading or service. So we are in this particular year, we will be dealing with which business? Trading business. So buying and selling se related. Okay, hum manufacturing mein nahi abhi. Once you know the trading ka concepts clearly, everything else becomes very easy. Manufacturing hai, service hai, professional ka accounts hai, everything is easy. Okay? Trading business pe aate hain, so trading business ka kaam kya hota hai? Main business kya hota hai? Kya activity karta hai wo? What does a trading business do? Buying and selling. Manufacturing wala goods ko bana ke bechta hai. Trading wala kya karta hai? So buy karke sell karta hai. Okay, kisi se goods kharida, kisi ko goods becha. That's how the activities are done. What is the major difference between a business and the other professions and everything? The main thing is you invest your own money. Khud ke paise se you are doing it. Ya khud ke capital se you are doing it. That is the major difference between a business and any other activity. Is this part clear? Khud ka paisa invest kiya hua hai, usse tum activities carry forward kar rahe ho. Say, then we saw what was bookkeeping and what was accounting. Yaad hai kisi ko? क्या था बुककीपिंग रिकॉर्ड जो भी बिजनेस में ट्रांजैक्शन होते हैं व्हाट आर ट्रांजैक्शन यू रिमेंबर एक्सचेंज रिवर्ट ओके जो भी डीलिंग होती है जो भी एक्सचेंज होते हैं बिजनेस उसी चीजों के रिकॉर्ड्स हम मेंटेन करते हैं वो रिकॉर्ड मेंटेन करना इज डन अंडर बुककीपिंग बुककीपिंग इज व्हाट इट इज नथिंग बट मेंटेनेंस ऑफ बिजनेस रिकॉर्ड्स दैट्स इट एंड व्हाट इज अकाउंटेंसी इज इट सेम No, analysis. Yeah, that bookkeeping is a smaller concept. Accountancy is a wider concept. Okay? It involves bookkeeping. Bookkeeping includes only the recording part. Accountancy involves what? The recording part as well as analysis also. Kali record karke chhod doge to chalega? Not possible. Na uske upar decision bhi lena hai. Aage business badhana hai, kam karna hai, profit kaise badhana hai, expense kaise kam karna hai. जो भी डिसीजन लेने हैं डेटा को समराइज करना है एनालाइज करना है वो सब किस में आ जाएगा दैट विल बी अ पार्ट ऑफ अकाउंट रिमेंबर सो बुककीपिंग इज अ पार्ट ऑफ अकाउंट बुककीपिंग इज ओनली द रिकॉर्डिंग थिंग एंड अकाउंटेंसी इन्वॉल्व्स रिकॉर्डिंग एज वेल एज डिसीजन मेकिंग एंड एवरीथिंग इज दिस पार्ट क्लियर देन वी सॉ अ फ्यू टर्म्स व्हाट आर दीज टर्म्स रिमेंबर आई टोल्ड यू ये टर्म्स का कुछ डेफिनेशन तुम्हें पूछा नहीं जाएगा वन सेंटेंस नहीं आएगा यू नीड टू नो द मीनिंग हर एक चीज का मीनिंग पता होना चाहिए ओके बाय चांस किधर आए तो ओन वर्ड्स में यू कैन एक्सप्लेन विद एग्जांपल्स इट इज फाइन ओके सो व्हाट आर दीज टर्म्स घड़ी घड़ी यू विल कम अक्रॉस देम ओके व्हेन वी स्टार्ट द प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग उसमें ये टर्म्स घड़ी घड़ी तुम्हारे सामने आने वाले हैं तो सबका मीनिंग पता होना चाहिए वी सॉ कैपिटल फर्स्ट वन व्हाट इज कैपिटल रिमेंबर अमाउंट इन्वेस्टेड इन द बिजनेस बाय द बिजनेस इसके लिए कंसेप्ट पता है सबसे पहला कंसेप्ट एंटिटी कंसेप्ट You remember that? What was entity concept? Business and businessman are two separate entities. Business alag hota hai, businessman alag. Acha concepts ka matlab kya hota hai? What are concepts? Concepts are nothing but unsaid rules. Basic structure jiske upar pura accountancy based.
ठीक है, ये तुम्हें पता हो ना पता हो, तुम ऑटोमेटिकली जैसे एंट्रीज रिकॉर्ड करोगे तो ये कंसेप्ट फॉलो होने ही वाले, अपने आप होते रहे। ओके, तो कंसेप्ट क्या है, एक बेसिक फ्रेमवर्क है, एक स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर पूरा सिस्टम ऑफ अकाउंटेंसी इज बेस्ड। देयर आर मेनी कंसेप्ट्स, अराउंड 1920 कंसेप्ट्स विल बी लर्निंग। ओके, उसमें से सबसे पहला वी लर्न्ड नाउ इज एंटिटी कंसेप्ट। क्या बोलते हैं एंटिटी कंसेप्ट, बिजनेस अलग है, बिजनेसमैन अलग है, ओनर अलग है, बिजनेस अलग है। तो हमें किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है जब भी हम बिजनेस के पॉइंट, पहले उसमें जान नहीं है, बट वी हैव टू स्टिल थिंक दैट बिजनेस इज अ सेपरेट एंटिटी। जो भी रिकॉर्ड हम मेंटेन कर रहे हैं वो किसके पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे, तो फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ बिजनेस। इज दिस पार्ट क्लियर? बिजनेसमैन अलग है। अच्छा, बिजनेसमैन एक होगा कि बहुत सारे होंगे, हमारे केस में एक, बिकॉज वी आर डीलिंग विद अ सोल प्रोप्राइटर। रिमेंबर सोल प्रोप्राइटर, सोल प्रोप्राइटर का मतलब क्या होता है, वन पर्सन इज द ओनर एंड मैनेजर ऑफ द बिजनेस। ओके, इस पूरे साल हमें जो भी रिकॉर्ड्स मेंटेन करने हैं, जो भी बुक कीपिंग के अकाउंट्स मेंटेन करने हैं, वो एक तो ट्रेडिंग बिजनेस के करने हैं, ट्रेडिंग याद है जो बाइंग सेलिंग वाला बिजनेस है उसका करना है, और दूसरा वो सोल प्रोप्राइटर का बिजनेस है। सोल प्रोप्राइटर का बिजनेस मतलब वन पर्सन इज द ओनर, पार्टनरशिप नहीं है, कंपनी नहीं है, सोल प्रोप्राइटर। बस सोल प्रोप्राइटर समझ लो, बेसिक्स आर क्लियर, देन पार्टनरशिप इज ऑटोमेटिकली बेस्ड ऑन दैट, कंपनी का भी उसी के ऊपर बेस्ड, ऑल आर डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइज। इज दिस क्लियर? तो पहला सोल प्रोप्राइटर अगर अच्छे से आता है तो बाकी सब उसके ऊपर ही बेस्ड। तो फुल ईयर विल बी लर्निंग सोल प्रोप्राइटर, सिंगल पर्सन इज द ओनर एंड मैनेजर। तो कैपिटल समझाओ, एनीथिंग इन्वेस्ट, डस इज इट, इज देयर एनी नीड दैट कैपिटल शुड ऑलवेज बी इन कैश? मैंने एग्जांपल दिया था मोबाइल फोन शॉप का, होलसेलर है हम लोग, याद है, मोबाइल फोन का शॉप चालू करना है होलसेलिंग का, उससे लिए मुझे 50 लाख रुपीज चाहिए, 30 लाख रुपीज मेरे पास है, घर से लेके आया। तो ओनर अगर ला रहा है वो पैसे, तो दैट विल बी कॉल्ड एज कैपिटल। बाहर से अगर लेते हो तो दैट विल बी कॉल्ड एज लोन। अभी कैपिटल जरूरी है कि कैश ही लाए तो ही कैपिटल गिना जाएगा? एनीथिंग, कुछ भी घर से पर्सनल चीज में से बिजनेस में लाया, सो दैट विल बी कॉल्ड एज कैपिटल। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिजनेस में जो हो रहा है वो ही देखना है, घर पे जो हो रहा है वो घर का प्रॉब्लम, उसका रिकॉर्ड हम अलग से मेंटेन करेंगे, बट यहाँ पे बुक कीपिंग के लिए किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है, तो बिजनेस में ओनर कुछ भी लाया, दैट थिंग विल बी कॉल्ड एज कैपिटल। वो फर्नीचर लाए, चाहे वो कैश लाए, चाहे वो गुड्स लाए, कुछ भी लाए। इज दिस क्लियर? व्हाट वाज ड्रॉइंग्स, विड्रॉ, ऑपोजिट ऑफ कैपिटल। बिजनेस में अगर ओनर कुछ लाता है वी कॉल इट एज कैपिटल, बट इफ ही टेक्स अवे समथिंग फ्रॉम बिजनेस फॉर पर्सनल यूज, पर्सनल यूज के लिए कुछ लेके गया बिजनेस से घर पे लेके गया, वी कॉल इट एज ड्रॉइंग्स। मोबाइल फोन सेम एग्जाम्पल, शॉप है मेरा मोबाइल फोन का, उसमें से मैंने 2-3 पीसेस घर के लिए लेके गया, पेरेंट्स के लिए, फ्रेंड्स के लिए, तो वो चले गए बिजनेस में से, चले गए किसके घर पे, चले गए ओनर के पास। ओनर इज टेकिंग अवे एनीथिंग फ्रॉम बिजनेस फॉर पर्सनल, वेदर गुड्स, वेदर कैश, वेदर फर्नीचर, एनीथिंग। आया तो कैपिटल, गया तो ड्रॉइंग्स। कंफर्टेबल विद द टर्म्स? What was the next one? Debtors. What were debtors and creditors? Do you remember? Yes. क्या था? अगर बैंक ने लोन दिया तो अपने लिए बैंक क्रेडिटर। बराबर है, लोन दिया तो बैंक क्रेडिटर है, हम डेटर है। इन सिंपल टर्म, हाउ विल यू एक्सप्लेन अ डेटर? हु इज अ डेटर? ही हैज टू गिव मनी टू समवन, ही ओज समथिंग टू समवन, द पर्सन हु ओज समथिंग टू समवन इज अ डेटर। And the person who owes from someone, the person who owes from someone, he has to receive the money and debtor has to pay the money. One example he gave, perfect है, bank से अगर हमने loan लिया, business has taken a loan from bank, so bank is our credit, क्योंकि उसको पैसा देना बाकी है, you got it? And bank के लिए we are debtor, ये हमें उसको देना है, उसके point of view से हम debtor है, हमारे point of view से वो क्रेडिटर। बट इन बिजनेस आई टोल्ड यू इन जनरल व्हेन विल वी यूज दिस डेटर एंड क्रेडिटर टर्म? व्हेन वी गिव ऑर्डर फॉर दैट ट्रेडिंग, ट्रेडिंग गुड्स। हमारे बिजनेस में इन जनरल ये टर्म कब यूज होगी, डेटर और क्रेडिटर कब यूज होगी, तो फॉर गुड्स। रिमेंबर दैट चेन, हम कौन है, हम होलसेलर मोबाइल फोन के, तो हमारा काम क्या है, वी विल बाय द मोबाइल फोन फ्रॉम मैन्युफैक्चरर, कंपनी से खरीदेंगे एंड गिव इट टू रिटेलर, सेल इट टू रिटेलर्स। रिमेंबर 10 लाख के खरीदे थे, 12 लाख में प्रॉफिट लगा के बेच दिया। सो अगर कंपनी से खरीदा है, जनरली द बिजनेस हैपन्स ऑन क्रेडिट बेसिस,
क्रेडिट बेसिस का मतलब क्या होता है, डू यू मेक द पेमेंट इमीडिएटली, यू कीप इट पेंडिंग आफ्टर सम टाइम, बताया था याद है, सबके पास इमीडिएटली इतना कैश होता नहीं है, तो थोड़ा पेंडिंग रखा, कंपनी से फोन्स लिया 10 लाख का, एक महीने बाद पैसा दो, तो हु इज दैट कंपनी फॉर अस, हु इज दैट कंपनी फॉर द बिजनेस, क्रेडिटर, क्रेडिटर मतलब उससे पैसा देना बाकी है फॉर गुड्स, मोबाइल फोन अपना गुड्स है उसके लिए उसको पैसा देना बाकी है, सेम मोबाइल फोन वी सोल्ड टू अवर रिटेलर, वो भी अपने को इमीडिएटली पैसा नहीं देगा, क्रेडिट पे देगा, सबका चेन रहता है, रिटेलर कस्टमर को बेचेगा, कस्टमर विल पे द मनी, वो पैसा रिटेलर विल गिव टू होलसेलर, होलसेलर विल गिव बैक टू द इज दिस पार्ट क्लियर, मैन्युफैक्चर ये बताया था हमने, सो फिर इसका मतलब हु इज अवर क्रेडिटर इन दिस केस, मैन्युफैक्चरर, हु इज अवर डेटर, द रिटेलर, एंड फॉर मैन्युफैक्चरर वी आर हिज डेटर, एंड फॉर रिटेलर वी आर हिज क्रेडिटर, इज दिस पार्ट क्लियर, देयर इज ऑलवेज अ चेन, सो इन जनरल डेटर क्रेडिटर का मतलब किसी भी बंदे को अगर पैसा देना है दैट बिकम्स अ डेटर, किसी को भी पैसा लेना है दैट बिकम्स अ क्रेडिटर, बट रेगुलर टर्म्स में जब हम यूज करते हैं बिजनेस टर्म्स में ये क्रेडिटर डेटर, क्रेडिटर डेटर घड़ी घड़ी आएगा सामने तुम्हारे, तो तुम्हें पता होना चाहिए कि भाई डेटर क्रेडिटर किसके हैं, तो गुड्स के, सिर्फ डेटर क्रेडिटर इन जनरल में बोल दूं तो किसके लिए है वो, गुड्स के, गुड्स खरीदा गुड्स बेचा पैसा लेना देना बाकी है इसके लिए डेटर, ओके, नेक्स्ट वन वॉज बैड डेट्स, यू रिमेम्बर व्हाट वॉज बैड डेट्स, व्हाट वॉज बैड डेट्स, नीरव मोदी विजय मल्या, what was that, any debt which is not recoverable, किसी भी debtor से अगर कुछ पैसा नहीं आता, if it is not recoverable, then for the business that term will be called as bad debts, example दिया था 12 lakh का हमने goods बेचा है debtors को, वैसे he is able to pay us 9 lakh, उसके business में कुछ loss हो गए, 3 lakh he is not able to pay, the money which he is not able to pay will be called as bad debts, and what is bad debts for the business, you know, loss, it's a loss, bad debts is a loss for the business, paisa nuksan ho gaya na chala gaya, and does bad debts occur usually in the business, 2 to 5%, I told you in any business, general business we expect 2 to 5% of bad debts, itna hota hi hai, it's a regular, it's rather a regular expense than a loss, aisa bhi bol sakte, okay, लॉस मतलब समथिंग अनसर्टन, कभी अनसर्टन तीन हो गया, जैसे कुछ फायर हो गई या कुछ पानी से फ्लड से बारिश से नुकसान हो गया, सो वी कॉल इट एज अ लॉस बिकॉज दीज थिंग्स आर अनसर्टन, बैड डेट्स इतना अनसर्टन नहीं होता, बैड डेट्स हर एक बिजनेस में थोड़ा बहुत कॉमन चलता रहता है, सो बैड डेट्स इज लाइक अ कॉमन एक्सपेंस, इज दिस पार्ट क्लियर, वो भी हम सीखेंगे आगे, लॉस एक्सपेंस वगैरह सब आएगा, देन वी सॉ एसेट्स, रिमेम्बर व्हाट वाज एसेट, what was liability, I've shown you something in this T format, what is this, do you remember, balance sheet, what is this balance sheet, it has two parts, liabilities and assets, ek business jab se shuru hota hai tab se ye balance sheet ban ke ready rehta hai, from the very first day itself, is this clear, kya hota hai ye, it shows the value, business ki value, position, itna asset matlab business ka khud ka property aur itna liability matlab itna chukana बाकी है, रिमेम्बर खाली पड़ी है बैलेंस शीट, बिजनेस अभी स्टार्ट हो रहा है, ओनर ने 30 लाख रुपया डाला, ओनर हैज स्टार्टेड द बिजनेस विद हाउ मच, 30 लाख रुपीज, बिजनेस खाली था, ओनर ने 30 लाख डाला, सो व्हाट विल हैपन, कैपिटल, कैपिटल ऑफ 30 लाख, दैट्स इट, कैश, वेन एवर देर इज एनी लाइबिलिटी देर इज ऑलवेज अ करेस्पॉन्डिंग एसेट, बिजनेस की वैल्यू ऐसी ही बनती है, यही वैल्यू है ये इसकी करेस्पॉन्डिंग लाइबिलिटी, क्योंकि बिजनेस तो खाली था, बिजनेस का अपना कुछ भी था कि नहीं था, नहीं था, बिजनेस तो खाली पड़ा था, उसमें ओनर ने 30 लाख डाला, तो फॉर बिजनेस दिस कैपिटल इज अ लाइबिलिटी, वो मेरा पैसा नहीं है, वो किसका है, ओनर, बिजनेस को कभी भी बंद होगा फ्यूचर में तब तो ओनर को देना पड़ेगा, बाकी है तो कितना देना बाकी है, तो 30 लाख, सामने कैश आ गया, व्हाट इज कैश, दैट्स एन एसेट, व्हाट आर एसेट्स, एसेट्स आर नथिंग बट एनीथिंग ओन्ड बाय द बिजनेस, ये बिजनेस का खुद का है, ये बिजनेस को चुकाना है, दोनों साथ ही में चलेंगे, ऐसा कभी नहीं होगा कि एसेट्स आर मोर देन लाइबिलिटीज और लाइबिलिटीज आर मोर देन एसेट्स, नेवर, इट्स नेवर पॉसिबल,
और मैंने 20 लाख का लोन लिया, ये भी हमने देखा था एग्जाम्पल में. सो व्हाट विल हैपन, लोन विल बी 20 लाख्स ओवर ईयर. व्हाट विल हैपन, 50 लाख्स. नाउ माय एसेट्स आर 50 लाख्स. वैल्यू एसेट की, खुद की वैल्यू है बिजनेस के, जो एसेट है खुद का है कितना है 50 लाख्स. चुकाना कितना है ओनर को 30, बाहर वालों को. रिमेम्बर दीज टू लाइबिलिटीज, आर दे सेम और डिफरेंट? How come they are different? What type of liabilities are there? Loan is external and capital is internal. Owner ko dena baki hai, that is internal. Jo bahar walon ko dena baki hai, that is external. Compatible. And in general, when we talk about liabilities, we mean always which liability? External. Liability in general bola, jaise creditor debtor in general are for goods. Liability in general bola, so they are for external liability. Capital ko capital hi bolte. Internal liability को we call it as capital. So what are assets? Assets are anything of value in the business or anything owned. कुछ भी हो सकता है. Not only cash, इसको देख के तुम जो भी खरीदो. अभी cash आ गया, फिर business ने premises खरीदा. ये भी हमने देखा था. समझो 10 लाख का premises खरीदा. तो क्या होगा? Cash हो जाएगा अभी 40 लाख और premises हो जाएगा 10 लाख. जगह आ गई business में. फिर फर्नीचर खरीदा 5 लाख का, तो अभी कैश हो जाएगा 35 लाख. सामने फर्नीचर, एक और एसेट आ जाएगा 5 लाख. इज दिस क्लियर? फिर मोबाइल फोन का बिजनेस है, तो बेचने के लिए हमने मोबाइल फोन खरीदे 10 लाख के, तो कैश हो जाएगा अभी 20. गुड्स, गुड्स, वेरी गुड. व्हाई मोबाइल फोन आर गुड्स, डू यू रिमेम्बर? बिकॉज वी ट्रेड इन देम. जिस चीज में हम डील करते हैं, जिस चीज को हम बाय और सेल करते हैं, उस चीज को क्या कहा जाएगा? गुड्स. ओके, सो मोबाइल फोन को मोबाइल फोन नहीं कहेंगे, वी विल कॉल देम एज राइट मोबाइल फोन्स, देन दे बिकम एसेट. मतलब वो यूज के लिए है, बेचने के लिए नहीं, ऐसा हो जाता है. अगर जो यूज के लिए है वी कॉल इट एज एसेट, जो बेचने के लिए वी कॉल इट एज गुड्स आर ऑल्सो एसेट. ये भी एसेट ही है बिजनेस का. एसेट का मीनिंग क्या है? एनी थिंग ऑफ वैल्यू इन द बिजनेस विच इज ओन्ड बाय द बिजनेस. जो बिजनेस की खुद की प्रॉपर्टी है उसको क्या बोलेंगे? ऑल दीज आर नथिंग बट एग्जाम्पल्स ऑफ व्हाट आर लाइबिलिटीज. एनीथिंग ओन्ड बाय द बिजनेस, उधार, दैट्स कॉल्ड एज अ लाइबिलिटी, वेदर इंटरनल वेदर एक्सटर्नल. मैंने सिंपल ऐसा एग्जाम्पल लिया था, दिस इज इंटरनल, दिस इज एक्सटर्नल. कैन यू गिव मी अनदर एग्जाम्पल ऑफ एक्सटर्नल लाइबिलिटी? और हमने अभी अभी देखा बाहर वालों को चुकाना बाकी है. एग्जाम्पल ऑफ एन एक्सटर्नल लाइबिलिटी, क्रेडिटर्स. जस्ट नाउ वी सॉ डेटर्स एंड हु आर डेटर्स, जिससे पैसा लेना, सो दे विल बिकम एन एसेट. पैसा लेना बाकी है एंड क्रेडिटर्स विल बिकम अ लायबिलिटी. इधर से भी पैसा मिलना बाकी है या कोई भी पैसा है, ये तो पैसा ही है, ये तो एसेट ही है. इसको बेचोगे तो पैसा मिलेगा, इसको बेचोगे तो पैसा मिलेगा, वैल्यू है ना. जैसे डेटर को गुड्स बेचा है तो उससे पैसा लेना बाकी है, तो वो भी एक तरह का एसेट है. आगे हम सीखेंगे डिटेल में. तो डेटर एक तरह का एसेट है, पैसा मिलना बाकी है, और क्रेडिटर एक तरह की लायबिलिटी है, क्योंकि उसको पैसा देना बाकी. इसलिए ये बहुत सारे हैं, ये तो खाली कॉमन छोटा सा लिस्ट मैंने बताया. देयर नंबर ऑफ एसेट्स एंड नंबर ऑफ लायबिलिटीज इन द बिजनेस. एसेट्स का मीनिंग क्लियर? एनीथिंग ऑफ वैल्यू, ओन्ड, खुद का होना चाहिए बिजनेस का. ठीक है, एंड एवरी एसेट विल हैव अ करस्पॉन्डिंग टोटल ऑफ बैलेंस शीट विल ऑलवेज बी सेम. बैलेंस शीट टैली होती ही है और होगी ही एवरी टाइम. आगे बढ़ते हैं. टैंजिबल एंड इनटैंजिबल एसेट्स. व्हाट आर टैंजिबल एंड इनटैंजिबल एसेट्स? टैंजिबल विच हैव फिजिकल एसेट्स एंड इनटैंजिबल विच डू नॉट हैव एनी फिजिकल. ये सब कौन से है? इनको देख सकते हैं, छू सकते हैं, बराबर है ना. तो ये सब क्या हुए? टैंजिबल. इसको नहीं देख सकते फिर भी वो एसेट है, जिसकी वैल्यू है, जो बिजनेस ओन करता है, जिसको वो बेचेगा तो पैसे मिलेंगे, ऐसी चीज. दे आर कॉल्ड एज इनटैंजिबल एसेट्स. वी कैन नॉट सी देम बट स्टिल दे कैरी वैल्यू. व्हेन वी सेल देम वी गेट मनी. सो दे आर इन. व्हाट आर द एग्जांपल्स ऑफ इनटैंजिबल एसेट्स? Copyrights, brand name, trademarks, okay? Goodwill example, if you remember, अच्छा, business के खरीदने पर कहते 10 करोड़ का है तो 10 में नहीं बेचेगा, 12 में बेचेगा.
2 crore extra lega for that brand goodwill. Business ka hai to we call it as goodwill. Brand name kya hota hai? Product ka hota hai, Colgate. Remember, Colgate brand se kisi aur ko bechna, Nike. Kisi aur ko bechna hai pura Colgate bana ke, Colgate ke naam pe. To wo Colgate company jo bhi hai usse brand name khareedi. Pura ka pura product ka naam khareed lega. Abhi wo original company nahi banayegi, nayi company wo Colgate ke naam se bana ke bech sakti hai. Is this clear? So that is brand name. What is copyright? No one copies. Copyrights is generally in movies, music, yaad hai? CD wagera, koi music ke songs aa gaye ya koi movie aa gayi jo kisi aur ko telecast karni hai, jaise ki abhi Sony TV ko telecast karni hai Bahubali, so usko copyrights lene padenge, ya Setmax ko Suryavansham telecast karna hai to usko copyrights lene padenge. Is this clear? So copyrights are nothing but again intangible. As can you see those copyrights? Can you see a brand name? Still they carry value. Patents ka bhi maine example diya tha, yaad hai? If you remember, medicine wala Crocin. Okay, bana ke mehnat kiya, dusra koi copy na kare, iske liye patent karwa ke rakhe. So patent bhi ek asset hai. So jis kisi ko dusri medicine banani hai, to usse wo patent khareedne pade. Uska paisa dena padega, jaise furniture khareedte ho, waise patent khareedna padega. Aur phir hi tum wo drugs bana ke bech sakte. So all these are examples. You just need to remember the example. No one will ask you the meaning of intangible assets. Just remember the examples. What are the examples? Brand name, trademark, copyrights, goodwill, patents. Know-how hota hai, ek aur intangible asset hai, know-how. Know-how means technical knowledge. Okay, aajkal ye bahut famous ho gaya hai. Abhi koi Japanese company hai jiske paas ekdam advanced technology hai. Jo ekdam abhi samjho, say for example, mobile phones. मोबाइल फोन एकदम चीप बना सकती है और अच्छे क्वालिटी के बना सकती है, ऐसी कोई जापानीज कंपनी है जो तुम्हें 25-30 हजार के मोबाइल फोन में क्वालिटी मिल रही है, इट इज एबल टू मेक इट इन 10,000 रुपीज. सो उसका टेक्नोलॉजी इतना डेवलप्ड है तो वो शेयर करेगी वो नॉलेज इंडियन कंपनी के साथ. इंडियन कंपनी नीड्स टू पे फॉर दैट नॉलेज. वो एक इंटेंजिबल एसेट होता है, उसको बोलते हैं नो हाउ, टेक्निकल नो हाउ. तो 10-15 करोड़ रुपया उसको देगी, टेक्निकल नो हाउ खरीदेगी, फिर वो नॉलेज शेयर करेगी, फिर इंडियन कंपनी बना के उसको बेच सकती है. धड़ाधड़ उसकी टेक्नोलॉजी कॉपी की तो वो केस फाइल करके सू कर सकती है. इज दिस क्लियर? सो दैट इज अगेन अ न्यू इंटेंजिबल एसेट, दैट इज टेक्निकल नो हाउ. ओके, देन वी हैव गुड्स. गुड्स ऑल ऑफ यू क्लियर? सिंपल था. गुड्स वॉज वॉट? कमोडिटीज और थिंग्स इन विच अ डीलर डील्स, जिससे हम डील करते हैं. ट्रेडर बाइज और सेल्स रेगुलर. Whatever things a trader buys and sells regularly, they are called as goods. In our example, mobile phone shop, what are goods? Mobile phones. In case of furniture shop, furniture. For Vijay sales, electronics are goods. Okay, for Godrej, furniture, electronics, they are goods. Is this clear? But what if a mobile phone dealer buys an air condition for his shop? Capital. Asset. घर से लाया वो कैपिटल, फिर उस पैसे से उसने एसी खरीदा. एसी क्या बन जाएगा इधर? जैसे मैंने एसी खरीदा, 5 लाख रुपए के एसी खरीद लिए, तो ये कैश हो जाएगा अभी 20 लाख, और इधर एसी आ जाएगा 5 लाख. इज दिस क्लियर? सो ऑल गुड्स आर एसेट्स, बट ऑल एसेट्स आर नॉट गुड्स. दोज कमोडिटीज इन विच यू डील, दे आर गुड्स. Apart from them, they are assets. If it's for your own use, they are assets. If it's for your sale purpose, they are goods. Is this clear? What next you have is account, ledger account. Yaad hai ye? Ledger account kya tha? Video game. Example. Character ban jaate ho. वैसे bookkeeping में हमें क्या करना है? What do we do in bookkeeping? Record the business transaction. Okay. तो बिजनेस से रिलेटेड जो भी चीजें हैं उसको हम किसमें कन्वर्ट कर देते हैं? अकाउंट. तो बिजनेस में जो भी चीजें हैं वो एक्चुअली 4 कैटेगरीज की चीजें, 4 ही कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो. रिमेम्बर आर दोस 4 कैटेगरीज, इनकम, एक्सपेंस, एसेट्स, लायबिलिटीज. बस यही 4 चीजें जो भी बिजनेस को रिलेट करती है. एवरीथिंग एंड एनीथिंग कैन बी डिवाइडेड इन टू दीज 4 थिंग्स. व्हाट आर दीज 4 थिंग्स? एसेट्स, इनकम, एक्सपेंस, एसेट्स. तो एवरी एसेट, एवरी लायबिलिटी, एवरी इनकम, एवरी एक्सपेंस जो भी बिजनेस में हो रहा है उसको बुक्स में रिकॉर्ड करने के लिए वी कन्वर्ट देम इनटू अ अकाउंट. दैट इज बी कॉल्ड एज लेजर. कैपिटल आया, देयर विल बी अ कैपिटल अकाउंट. लोन आया, लोन अकाउंट. कैश, कैश अकाउंट.
premises kharida, premises account. Furniture aaya, furniture account. Goods aaya, goods. AC aaya, AC account. Electricity bill pay kiya, electricity account. Telephone bill pay kiya, telephone charges account. जो भी ट्रांजैक्शन हो रहे हैं बुक में रिकॉर्ड करने के लिए वी कन्वर्ट देम इनटू एन व्हाट इज एन अकाउंट अकाउंट रिप्रेजेंट्स दोस अकाउंट इज अ रिप्रेजेंटेटिव इट्स अ समराइज्ड रिप्रेजेंटेशन ऑफ एन एसेट लायबिलिटी इनकम और एक्सपेंस इज दिस क्लियर द डिटेल्स व्हिच वी रिकॉर्ड इन द बुक्स इज थ्रू अकाउंट्स दे आर कॉल्ड एज समराइज्ड रिप्रेजेंटेशन देन वी हैव फोर आइटम्स जर्नल जर्नलाइजिंग लेजर एंड पोस्टिंग यहां पे हमने एंड किया था जर्नल जर्नलाइजिंग लेजर पोस्टिंग याद है क्या होता है जर्नल एंड लेजर क्या होता है टू इम्पोर्टेंट एंड टू ओनली बुक्स ऑफ अकाउंट्स दे आर जर्नल एंड लेजर वेरी फर्स्ट रिकॉर्ड ऑफ एनी ट्रांजैक्शन इज एंटर्ड इन विच बुक जर्नल एंड आफ्टर दैट इट इज पोस्टेड टू लेजर याद है वो टू बुक्स वी मेंटेन ओके मैन्युअली भी दो होते हैं अभी तो कंप्यूटर में हो गया स्टिल टू बुक्स यू हैव जर्नल एंड तो रिकॉर्ड करना है कुछ भी ट्रांजैक्शन कुछ भी डीलिंग हुआ बिजनेस में सबसे पहला रिकॉर्ड कौन से बुक में जाएगा जर्नल प्राइम बुक इट इज कॉल्ड एज द बुक ऑफ प्राइम एंट्री प्राइम मींस फर्स्ट बुक ऑफ प्राइम एंट्री बुक ऑफ फर्स्ट एंट्री ओके फर्स्ट रिकॉर्ड ऑफ एनी ट्रांजैक्शन दैट इज डन इन जर्नल व्हाट इज द प्रोसेस कॉल्ड एज जब हम जर्नलाइज करते हैं जर्नलाइज मेथड बताया था जर्नलाइजिंग एंट्री लिखने का दैट इज द प्रोसेस व्हाट इज द सेकेंडरी बुक लेजर जर्नल से ही एवरी एंट्री इज कॉपीड इन टू लेजर याद है ये भी बताया था वाई डू वी कॉपी जस्ट वन बुक इज नॉट इनफ वट इज द यूज ऑफ लेजर टू फाइंड क्रॉस चेकिंग टू एनालिसिस एनालिसिस इंडिविजुअल अकाउंट्स आर शोन सेपरेटली इन लेजर यू रिमेम्बर लेजर में अलग अलग हो जाते हैं कैश अलग फर्नीचर अलग मशीन अलग जर्नल में एक एंट्री बता दिया है फर्नीचर टू कैश कैश टू फर्नीचर सो हाउ टू डू दैट विल लर्न इट इन द नेक्स्ट चैप्टर बट व्हाट हैपेंस इन जर्नल जर्नल में दोनों चीजें साथ में रिकॉर्ड होती है जो भी एक्सचेंज हुआ वो साथ में रिकॉर्ड होता है फर्नीचर टू कैश कैश टू फर्नीचर खरीदा बेचा जो भी ओके बट लेजर में एवरी अकाउंट इज शोन सेपरेट कैश सेपरेट फर्नीचर सेपरेट premises separate goods separate capital separate तो individual account में क्या क्या changes हैं individual asset में क्या क्या हो रहा है individual liability में क्या क्या हो रहा है वो कहां से पता चलेगी details ledger से journal में वो details दिखेंगी journal में date wise जाते हैं individual individual जो भी entry जैसे जैसे dealing हो रही है करते जा रहे हैं फिर मुझे जानना है कि अभी मेरे पास cash कितना है दो महीने का तो मुझे क्या उठा के देखना पड़ेगा तो ledger मेरे पास फर्नीचर कितना है चार महीने तो वो कहां से पता चलेगा सो जर्नल रिकॉर्ड्स एवरी ट्रांजैक्शन एज इट इज डेट वाइज टुगेदर डेबिट क्रेडिट साथ लेजर इज व्हाट बाइफरकेट्स देम लेजर विल शो ऑल द अकाउंट्स सेपरेटली इन डिटेल सो फॉर इंडिविजुअल एस्पेक्ट्स ऑफ ट्रांजैक्शन व्हाट इज इंपॉर्टेंट लेजर फॉर कंबाइंड इफेक्ट्स वी हैव जर्नल फॉर इंडिविजुअल इफेक्ट्स वी हैव What is the process called as? Copying the process, posting. All of you clear? Journal, first book. Journalizing is the process. Ledger is the secondary book. For individual aspects, we need ledger. Got it? Individual accounts are shown separately. And the process is called as? Got it? Proceed further. Three more terms. Narration, casting and folio. Folio, do you remember? Page number. Right. Page number in the books of accounts is called as folio. There are two types of folios. Journal folio and ledger folio. Journal mein journal folio hota hai, ledger mein ledger folio. Ledger mein journal folio hota hai, aur journal mein ledger. This is for cross reference. So that you can check, ki iska entry us book mein kaun se page pe hai, ya ledger ka entry journal mein kaun se page. क्रॉस चेकिंग के लिए होता है पेज नंबर इज दिस क्लियर देन वी सॉ कास्टिंग व्हाट इज कास्टिंग टोटल कैलकुलेशन टोटल करो किसी भी अकाउंट का इट इज कॉल्ड एज कास्टिंग नॉर्मल लैंग्वेज वी कॉल इट एज टोटलिंग इन अकाउंटिंग लैंग्वेज वी कॉल इट एज एंड देन वी सॉ नरेशन आई थिंक व्हाट इज नरेशन ब्रीफ एक्सप्लेनेशन ऑफ एनी जर्नल जर्नल एंट्री एक बताया था एग्जाम्पल एंट्री था सपोज फर्नीचर अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट This is a journal entry. ये क्या है ऊपर से जाएगा अभी बाद में सीखेंगे हम Being furniture
purchased for cash. This is what? This is a explanation after every journal entry. इसका भी use क्या है? Cross check. ये जो लिखा है यही entry तुमने pass की है या? Simple English में you mention this, whatever is the transaction, and it will always start with the word B. That's a narration, explanation of every journal. यहाँ तक I think we did. Proceed further. We have cash purchases and purchases, cash purchase and credit purchase. What are purchases? Purchases means purchases. Business में purchase ये term किसके लिए use होता है? कुछ भी परचेज किया उसके लिए परचेज यूज नहीं कर सकते. गुड्स परचेजेस मींस गुड्स दैट आर परचेज फॉर द पर्पज ऑफ रीसेल. परचेजेस मींस गुड्स परचेज फॉर द पर्पज ऑफ रीसेल. इफ आई टेल यू माय परचेजेस आर 3 lakh rupees, सो किसका परचेज? गुड्स का. ओके, सो इफ आई टेल यू फर्नीचर मैंने 5 lakh का खरीदा तो आई वोंट से परचेज, आई से फर्नीचर. एसी मैंने 5 lakh का खरीदा, इसे एसी एसी पर. बट इफ आई से नॉर्मली परचेजेस आर 5 lakhs, मींस मोबाइल फोन, मेरा बिजनेस मोबाइल फोन का, तो गुड्स वर्थ ऑफ 5 lakhs आर परचेज. सो दिस टर्म परचेजेस एंड द नेक्स्ट टर्म सेल्स, कैन यू सी दैट? बोथ आर यूज्ड ओनली एंड ओनली फॉर गुड्स, गुड्स एंड कंफर्टेबल. सो परचेजेस का डेफिनेशन क्या है? एनी गुड्स परचेज फॉर द पर्पज ऑफ सेल्स, दे आर परचेज वेदर ऑन कैश और ऑन. What are cash purchase and what are credit purchase? Immediate. When you buy the goods and you make the payment, immediately. It's called as cash purchase. Okay? And if you buy the goods and keep the payment pending, credit goods. Future mein, they are called as credit purchase. Majority business mein kaisa hota hai transactions on credit. Okay, immediately sabke paas itna paisa hota. But abhi recently these companies jo aati hain, Redmi hai ya hamara Huawei hai ya fir OnePlus hai, you have to buy those online, right? Immediate payment kar. Unka bargaining power itna strong hai because models itne acche hain aur people are mad about them. So people are ready to pay immediate cash. Like the business generally mobile phones ka traditionally business used to happen always on credit basis. वो Samsung वाला wholesaler को बेचेगा, wholesaler से विजय सेल में आएगा, इधर से customer लेगा, इसे पैसा देगा, पैसा जाएगा, जाएगा goes back to the company. Okay? Now it has become very fast. Now you buy directly, company आती है, online sale करती है and you pay them immediate. So अगर company का position अच्छा है, then it demands cash. Cash credit का scene बहुत simple है. जो company अच्छी है, जिसका brand name famous है, वो immediately क्या मांगेगी? Cash. जो public ready है देने. जो थोड़ी कम वैल्यू वाली है वो चलाएगी क्रेडिट. ओके, तो बिजनेस को बढ़ाना है, एक्सपैंड करना है, तो क्रेडिट देना जरूरी. इन सिंपल, तुम बहुत फेमस हो गए, स्ट्रांग हो गए, देन यू कैन डिमांड फॉर